अस्सलामुअलैकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द चैनल। सुबह के तकरीबन 9:30 बज चुके हैं और नाश्ते का भी टाइम हो गया है और नाश्ता भी हमारा आ गया है और दूसरा क्या कहते हैं गाजरें भी हमारी आई पड़ी हैं और मेरा इरादा ये है कि पहले जो है ना गाजर का जूस बना लें और वो बना के पी लें और उसके बाद जो है ना नाश्ता थोड़ी सी देर के बाद नाश्ता कर लेंगे। ये रहे गाइस चाचा नाश्ता भी करने लगा है और नाश्ता करके फिर चाचा भी फ्री हो जाएगा। हाँ मैं चाचा की कहता है कौन डॉन डॉन की कहता है भाई चाय पीते हैं और चाय पी के जो है फिर चलते हैं अपने काम की तरफ। अभी हमें किस चीज़ की जरूरत पड़ेगी, एक रॉड रेंच, एक ये और एक ये वाला और लगता है और किसी चीज़ की जरूरत बस यही ये मुझे रेंच चाहिए होंगे। ये रहा हमारा काम गाइस और ये हमने मोटर को बाहर निकालना है क्योंकि ये इसका ना कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, ना कभी किसी ने कभी चलाई। ये यहाँ से ना टूट गई है, ये इसका जो है ना कनेक्शन यहाँ से टूट गया है। तो हमें चाहिए था कि ये जो है ना पानी हम जो है ना इस लाइन को जो है ना ये जो लाइन जा रही है ये वाली इस लाइन को डायरेक्ट कर दें ताकि ये मोटर बीच में से निकाल दी जाए। तो अभी हम जो है ना निकालने का अभी काम स्टार्ट करते हैं। चलो देखो मोटर इंशाल्लाह कल लेके जाएंगे इलेक्ट्रिशियन के पास, वहाँ से मोटर का रिपेयरिंग वगैरह जो भी है वो करवाएंगे, मोटर को सेट करवाएंगे
और मोटर को सेट करवाने के बाद फिर लेके आएंगे और फिर आपको दिखाएंगे कि लगाना कहाँ पे है। ठीक है, तब तक के लिए